क्या आप जानते हैं दुनिया का सबसे खतरनाक शिकारी बिना पैर के चलता है? हाँ, हम बात कर रहे हैं सांप की। सांप अपने कानों से नहीं, जमीन के कंपन से सुनते हैं। कुछ सांप इंफ्रारेड विजन से अंधेरे में भी शिकार देख लेते हैं। कोबरा जैसे सांप अपनी याददाश्त से रास्ता पहचानते हैं। दुनिया में 3000 से ज्यादा सांपों की प्रजातियां हैं। हर सांप जहरीला नहीं होता, लेकिन हर जहरीला सांप खतरनाक होता है। अगर आपको ऐसे रोचक फैक्ट्स पसंद हैं, तो वीडियो को लाइक और फॉलो जरूर करें।